हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ न्यूज। आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको सर्दी जुखाम बुखार से निजात पाने के दवा का रिव्यू देने जा रहा हूं, तो कृपया आप हमारे इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये कौन कौन सी मेडिसिन है जो आप यूज करेंगे। तो ये मेरे आप हाथ में देख सकते हैं और वीडियो में देख सकते हैं चेस्टान कोल्ड, जो सिप्ला कंपनी के द्वारा बनाई गई है। और इसमें क्या कंपोजिशन है, सेट्रिजिन, डिहाइड्रोक्लोराइड और फेनाइलफेराइन और हाइड्रोक्लोराइड एंड पैरासीटामॉल। इसमें किस मात्रा में मिले हुए हैं आप ये भी देख सकते हैं। 325 mg में पैरासीटामॉल मिला हुआ है और फेनाइलफेराइन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg मिला हुआ है और सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg मिला हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब इस मेडिसिन को देख सकते हैं। ये एलमाक्स 250 mg जिसकी कंपोजिशन मॉक्सिसिलिन है और ये एल्केम कंपनी के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है। ये आप डेक्सामेथासोन जो कंपोजिशन है इसके 0.5 mg, इसका नाम है डेमिसोन, ये कैडिला कंपनी के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है। तो फ्रेंड्स, इसके क्या यूजेस हैं। यूजेस आपको पहले ही बता दिया गया है कि सर्दी खांसी जुखाम बुखार में इन तीनों दवाओं को मिक्स करके आप सुबह शाम 2 से 3 दिन तक खाते हैं तो आपकी सर्दी जुखाम बुखार जो है, जिससे आप काफ़ी परेशान रहते हैं, मौसम बदलते ही आपको काफ़ी प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है, जिससे आपको दिन में काम नहीं कर पाते हैं, उन्हीं कामों को आप अच्छे से कर सकते हैं जब आप इस मेडिसिन को यूज कर लेंगे। तो इस मेडिसिन को कैसे यूज करना है, इसके क्या डोजेज हैं, आइए जानते हैं। ये जो 3 किस्म की मेडिसिन है, इन तीनों में से एक गोली सुबह दोपहर शाम यदि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो, अन्यथा आप एक टैबलेट सुबह शाम यूज कर सकते हैं, वो भी भोजन के बाद सुबह शाम आपको यूज करना है इन मेडिसिन को। तो इनके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं फ्रेंड्स। तो साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा कुछ नहीं लेकिन कुछ हो सकते हैं, जैसे आपके बॉडी में लाल लाल चकत्ता पड़ना है और आपके जो भोजन है उसमें बदलाव, खाना खाने के सिस्टम में या भूख लगने में आपको बदलाव जैसा महसूस हो रहा है, तो आप इस दवा का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करें। तो ये थी सर्दी जुखाम की सबसे सस्ती दवा के विषय में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करें, और कुछ पूछना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में सेंड करें। आपने वीडियो में लास्ट तक बना रहा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।